जी मम्मी जी। चल फिर पहली रसोई में सबके लिए मीठे पूड़े बना दे। पूड़े? हाँ, हमारे यहाँ सबको मीठे पूड़े पसंद है। हाँ अभी आई मम्मी जी। यार ये पूड़ी तो सुनी थी, पूड़े क्या होता है? मीठे पूड़े कैसे बनाए? मीठे पूड़े बनाने के लिए सबसे पहले एक पतीला, पानी, चीनी और आटा क्या लें। करने लगी? कुछ नहीं मम्मी जी। चल फिर चलो चलो। ले बहू, सबसे पहले सतिया बना। जी मम्मी। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।